अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं फ्रेंड्स। आज हमारे पास है क्यू मोबाइल, एक मॉडल है इसका बिलियो 5। फ्रेंड्स इसका चार्जिंग का मसला है, चार्जिंग नहीं करता। इसकी चार्जिंग ओके करते हैं और आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इसके पेज खोल लेंगे। फ्रेंड्स तो अब सारे इसके पेज खुल चुके हैं। अब इसको इसकी इनर उतार लेंगे। उतार लिया। इसको फिंगरप्रिंट है, ये फिंगरप्रिंट की स्ट्रिप उतार लीजिए और इसको साइड पे रख देते हैं। इसके बाद ये एलसीडी वगैरह की स्ट्रिप है जो नीचे से गुजर के आ रही है ऊपर, ये उतार लेंगे। उसके बाद ये टच की स्ट्रिप उतार लेंगे। तसल्ली कर लेंगे बोर्ड में कोई पेच ना लगा हो। देखिए अब इधर भी पेच लगा हुआ है, ये पेच भी उतारना पड़ेगा आपको। उतार लीजिए। अब बोर्ड को उठा लेंगे। ये कान वाला स्पीकर है, इसके कान के लगे हुए हैं, इनको उतार लेंगे। सिग्नल के लिए वायर है, वो उतार लेंगे। स्टिप है ऑन ऑफ की और वॉल्यूम की है, इसको भी उतार लेंगे। तो अब इसका चार्जिंग जैक चेंज करना है तो साथ ही पहले कैमरे रिमूव कर लें इधर से, क्योंकि हीट गन से चार्जिंग जैक चेंज होना है, हीट लग जाती है कैमरा, फिर वो रिज़ल्ट ख़राब हो जाएगा इसका। तो पहले इसका कैमरा उतार लेंगे। कैमरे उतार के साइड पे रख दिए दोनों। ये इसका फ्लैश लाइट है, इसको भी उतार लेंगे।
इसका पेस्ट लगा लेंगे इस पर थोड़ी सी। और हीट गन की मदद से इसको हीट करके उतार लेंगे। देखिए चार्जिंग जैक इसका उतर चुका है। अच्छा, तो अब इसके लिए सेम ये जैक चाहिए एक, मैंने ले लिया है अब ये जैक। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने वही जैक ले लिया है। अब उसकी जगह पे, ये ख़राब हो चुका था, इसकी जगह पे ये जैक चेंज करते हैं। आप इसके बैक साइड सोल्ड कर लेंगे इधर से। इसके 5 पॉइंट है, 5 सोल्ड कर लेंगे। ये अंदर से डैमेज हो चुका था। अब ये न्यू जैक है, इसकी जगह इसको रिप्लेस कर देंगे। ये देखो ना, अंदर 5 पॉइंट है जो नज़र आ रहे हैं, उसके पॉइंट की ख़राब हो गई थी, उसकी जगह इसको रिप्लेस कर देते हैं। अब सबसे पहले अब इसको सोल्ड करते हैं। सोल्डर वायर की मदद से सोल्डर ले लेंगे थोड़ा सा। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये इसके पॉइंट सारे सोल्ड हो चुके हैं। आप देख पा रहे होंगे ये पॉइंट सोल्ड हो चुके हैं इसकी। ठीक है, ये भी सोल्ड हो गए हैं पॉइंट सारे। अब इसको रिप्लेस करते हैं, इसको अपनी जगह पे बिठा देंगे। पहले ये पॉइंट देख लेंगे। पहले इधर से पॉइंट इसके साफ कर लेते हैं हम बोर्ड से। सोल्डर वायर ले ली हमने, ये पॉइंट अच्छी तरीके से साफ कर लेंगे पहले। अब ये देखें, इसके भी 5 पॉइंट क्लियर हो गए हैं, नज़र आ रहे होंगे आपको। अब इसके पॉइंट बिल्कुल क्लियर हो गए हैं 5। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब इसको रखेंगे और हीट गन की मदद से इसको साइड से हीट करेंगे। फ्रेंड, आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, कभी भी चार्जिंग जैक के बिल्कुल ऊपर हीट नहीं करना। तो हीट करेंगे जो इसके अंदर प्लास्टिक होती है लगी, वो पिघल जाती है, तो वो चार्जिंग नहीं करेगा, फिर आपको दोबारा जैक चेंज करना पड़ेगा। साइड में हीट दें ज़रा, बस ये पॉइंट अपनी जगह पे बैठ जाएंगे। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये चार्जिंग जगह अपनी जगह पे बैठ गया हुआ है। ये पॉइंट अंदर बोर्ड के अंदर लग चुके हैं दोनों, और ये दोनों भी। ठीक है फ्रेंड्स, अब काबी की मदद से इसके ये 5 जो पॉइंट हैं इनको सोल्ड कर दें, तो अच्छी तरह से रीसोल्ड कर दें। ठीक है, और ये भी पॉइंट रीसोल्ड कर दें एक दफ़ा, तो इस जैक की मजबूती थोड़ी सी बढ़ जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, इसको रीसोल्ड करते हैं हम पॉइंटों को। अब हम
फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसके ये पॉइंट सोल्ड हो चुके हैं पांचों, ठीक है। और साइड जैक से भी सोल्ड कर दिया मैंने अच्छे तरीके से, ठीक है। ये पांचों पॉइंट बिल्कुल क्लियर सोल्ड हो गए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब इसकी चार्जिंग चेक करते हैं अपन। बैटरी कनेक्ट कर लेंगे। फिट करने से पहले इसकी चार्जिंग चेक कर लेते हैं एक बार। तो फ्रेंड्स चार्जिंग होने लग गया है। देख सकते हैं फ्रेंड्स अभी चार्जिंग होने लग गया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।